लीजिए भैया, हो गया ऐलान। पूर्वांचल लाइव ने आपको सबसे पहले खबर दी और फिर इधर चंद मिनटों के भीतर पवन सिंह की तरफ से हो ही गया ऑफिशियल ऐलान। जी हाँ, पूर्वांचल के तमाम रहवासी और यहाँ की भाषा, मिट्टी और बोली से प्यार करने वाले इस खुशखबरी को जरा गौर से सुने। पवन सिंह और पायल देव एक नए बॉलीवुड गाने में एक साथ फिर से नजर आने वाले हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप। एक बार फिर से कबरियां हिला रही है जैसा धमाका बस होने ही वाला है। पवन सिंह ने पायल देव के साथ ये सेल्फी डालते हुए देखिए क्या साफ साफ ऐलान किया है। कमिंग सून बॉलीवुड सॉन्ग विद माई लवली ब्रो आदित्य देव एंड पायल देव, जय माता दी। भाई वाह, इसी का तो इंतजार था। पवन सिंह और पायल देव के सुरीले स्वर के तमाम फैंस ने ना जाने कब से ये गुजारिश लगा रखी थी और आखिरकार नए साल के मौके पर इसका प्लान भी सामने आ ही गया। सबसे खास बात है पवन का ये इशारा जो उन्होंने किया है। ये आने वाला गाना सिर्फ भोजपुरी या पूर्वांचल के लिए नहीं, पवन साफ कह रहे हैं कि ये गाना एक बॉलीवुड सॉन्ग होने वाला है। जाहिर तौर पर पवन की बढ़ती पॉपुलैरिटी को ये बॉलीवुड की तरफ से एक बड़ा सम्मान है। वैसे तो बॉलीवुड की हिट सिंगर पायल देव ने जब बाजीराव मस्तानी में अब तो हे जाने ना दूंगी से जब अपने स्वर का जादू बिखेरा था, तभी से सब उनकी आवाज के कायल हो गए थे। लेकिन अब बारी पवन सिंह की है। जाहिर तौर पर पवन सिंह का गाया गाना लॉलीपॉप लागे लू वो सॉन्ग है जिसके बारे में किसी को बताने की जरूरत नहीं। ये गाना सिर्फ देश में ही नहीं इंटरनेशनली हिट हो चुका है। लिहाजा पवन सिंह जब बॉलीवुड में पायल देव के साथ गाएंगे तो वो गाना तो निश्चित तौर पर दिल धड़का देने वाला और रिकॉर्ड भड़का देने वाला होगा। पूर्वांचल और भोजपुरी जगत की ऐसी ही लेटेस्ट अपडेट्स और पल पल की खबरों के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल पूर्वांचल लाइव को।